Everyone, welcome to my channel on Rit'z Natural Cure. Today I share you very amazing remedy about cold and cough. So let's get started. Now we need a clean glass and pour a warm water. Then we add pinch of salt. इसे अच्छी तरह से mix करना है and इसमें day में 4 टाइम इसे gargle करना है. Now second step. First we need honey, turmeric powder, cumin seeds, cinnamon sticks, fennel seeds, ginger, cloves, cardamom, basil leaves and black pepper. वन बोल उसमें हम ऐड करेंगे 1 ग्लास ऑफ वाटर. देन ऐड करेंगे सारे इंग्रेडिएंट्स, ब्लैक पेपर, क्लोव्स, बेसिल लीव्स, कार्डमम दैट इसको इलायची भी कहते हैं, एंड टर्मरिक पाउडर. टर्मरिक पाउडर बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है. एंड क्यूमन सीड्स, सिनेमन स्टिक्स, फेनल सीड जिसे सौंफ भी कहा जाता है, जिंजर को चॉप करके डालना है इसमें, एंड लास्ट हनी. फिर इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है और इसे जब तक बॉईल करना है जब तक इसकी जो क्वांटिटी है वो हाफ ना रह जाए. सो यू कैन सी वेल इसने अपना कलर छोड़ना स्टार्ट कर दिया है और इसके अंदर सारे फ्लेवर्स आ जाएंगे. सो इसे बॉईल होने देना है. अब अगर इतना ज़्यादा ड्रास्टिक हो रहा है, कभी बहुत ज़्यादा मानसून, कभी एकदम वार्म, सो इससे कोल्ड कफ होने की काफ़ी ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ बढ़ जाती हैं. सो आप इस होम रेमेडीज से अपने कोल्ड एंड कफ को इजीली रिमूव कर सकते हो. टर्न ऑफ कर दिया है, इसकी क्वांटिटी हाफ हो चुकी है एंड अब इसे ठंडा होने देते हैं. सो नाउ मैं एक स्ट्रेनर की हेल्प से इसे स्ट्रेन कर लेती हूँ एक क्लीन ग्लास में, और इसे थोड़ा सा वार्म लेना है, बहुत लाइटली वार्म लेना है. अगर आप डे में 1 टाइम भी इसको लेते हैं तो आपका कोल्ड एंड कफ ईजिली रिमूव हो जाएगा. होप यू ऑल लाइक इट. थैंक्स फॉर वॉचिंग.